कैलाश संहिता। आज आप कैलाश संहिता सुनेंगे। कैलाश संहिता में ओंकार के महत्व का वर्णन है। इसके अलावा योग का विस्तार से उल्लेख है। इसमें विधि पूर्वक शिवोपासना, नांदी, श्राद्ध और ब्रह्म यज्ञ आदि की विवेचना भी की गई है। गायत्री जप का महत्व तथा वेदों के 22 महावाक्यों के अर्थ भी समझाए गए हैं। राधे राधे। और आप ऐसे ही शिव पुराण सुनते रहें और चैनल को लाइक सब्सक्राइब करते रहें। राधे राधे। राधे राधे। आज शिव पुराण में हम वायु संहिता सुनेंगे। इसके पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आप सुने वायु संहिता। इस संहिता के पूर्व और उत्तर भाग में पशुपत विज्ञान, मोक्ष के लिए शिव ज्ञान की प्रधानता, हवन योग और शिव ध्यान का महत्व समझाया गया है। शिव ही चराचर जगत के एकमात्र देवता हैं। शिव के निर्गुण और सगुण रूप का विवेचन करते हुए कहा गया है कि शिव एक ही हैं जो समस्त प्राणियों पर दया करते हैं। इस कार्य के लिए वे सगुण रूप धारण करते हैं। जिस प्रकार अग्नि तत्व और जल तत्व को किसी रूप विशेष में रखकर लाया जाता है, उसी प्रकार शिव अपना कल्याणकारी स्वरूप साकार मूर्ति के रूप में प्रकट करके पीड़ित व्यक्ति के सम्मुख आते हैं। शिव की महिमा का गान ही इस पुराण का प्रतिपाद्य विषय है। हम अब शारदेव की कथा सुनते हैं। वैदर्भ नामक वीर की कन्या का नाम शारदा था। 12 वर्ष की आयु में उसका विवाह एक बूढ़े ब्राह्मण से हुआ, जो उसी दिन सर्पदंश के कारण मर गया। शारदा अपने माता पिता के यहाँ रहती थी। एक बार वैदर्भ नामक अंधे मुनि ने उससे प्रसन्न होकर उसे पुत्रवती होने का आशीर्वाद दिया। यह ज्ञात होने पर कि वह एक विधवा है, मुनि ने अपने वरदान को सत्य करने के निमित्त उमा महेश्वर व्रत किया। गिरिजा ने प्रसन्न होकर मुनि के नेत्र ठीक कर दिए। बताया कि शारदा पूर्व जन्म में अपनी सौत को बहुत तंग करती थी, इसी से वह 51 जन्मों में विधवा रहेगी। किंतु मुनि के दिए वरदान को सत्य करने के निमित्त उसकी भेंट नित्य स्वप्न में पूर्वपति होगी, उसी से उसे पुत्र की प्राप्ति होगी। कालांतर में उसका स्वप्न प्रदर्शी पति, जिसने पांडव देश में पुनः जन्म लिया था, उसे मिला। दोनों एक दूसरे को स्वप्न में देखते थे, अतः उन्होंने परस्पर पहचान लिया। दोनों साथ ही रहने लगे। उसके बाद ही शारदा सती हो गई। उसके पुत्र का नाम शारदेव हुआ। बोलो महादेव की जय, शिव पुराण की जय। और आप चैनल पर ऐसे ही बने रहें और शिव पुराण सुनते रहें। बोलो राधे राधे।